हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल पबजी टेक्नो। तो सो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi Note 14 Pro Plus 5G फ़ोन के बारे में। और देन दोस्तों, आज के टॉपिक में बात करने वाले कीबोर्ड साउंड प्रॉब्लम के बारे में। तो देन दोस्तों, हमारे कीबोर्ड में हम जब टाइप करते हैं देन हमें उसमें साउंड आता है, तो साउंड को हम बंद कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो पे बने रहिएगा। और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम अपने फ़ोन में कीबोर्ड ओपन कर लेते हैं मैसेज थ्रू। देन यहाँ से कीबोर्ड ऑन कर लेते हैं। जैसे ऑन किया देन यहाँ सेटिंग ऑप्शन शो होता है, इसको टैप कर देना है। ये डायरेक्टली वीडियो बता रहे हैं। देन उसके बाद हमें परमिशन ऑप्शन शो होता है, इसको टैप करेंगे। देन थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, ऑप्शन शो होते हैं यहाँ पे साउंड एंड कीबोर्ड्स। तो हमें इस साउंड को बंद करना है, तो इस बटन को ऑफ करना पड़ेगा। जैसे इसे हम ऑफ करेंगे, ऑफ करने के बाद हमारे फ़ोन में जो कीबोर्ड साउंड आना था वह बंद हो जाएगा, देख पा रहे हैं। तो इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।